अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अभी औसम वाली बारिश हो रही है, तूफ़ानी बारिश के कैमरे की आँख इसको कैप्चर भी नहीं कर पाएगी और इतना ज़्यादा फोकस करना पड़ रहा था गाड़ी पे कि मैंने कैमरा बंद कर दिया था। और अभी ये है कि बारिश काफ़ी हल्की हो गई है, तो मैंने सोचा कि इस मोमेंट को, क्योंकि बहुत खूबसूरत मंज़र है, तो मैंने सोचा इसे कैप्चर करूँ यार। फिर शायद ये मंज़र नसीब हो ना हो कभी। अल्लाह ताला की बड़ी रहमत बरस रही है। अब मज़े की बात यह है कि गाड़ी की स्पीड इस वक्त 130 पर है, इतनी तेज़ बारिश में। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या रोड्स हैं, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, सुभान अल्लाह। किसी दूसरी गाड़ी के पास से गुजरते हैं तो उसके टायर्स की वजह से बूंदों का पानी और भी बढ़ जाता है। मैं दो गाड़ियों को ओवरटेक कर रहा हूँ और एक गाड़ी मुझे ओवरटेक कर रही है, इसलिए मैंने गाड़ी की स्पीड बिल्कुल थोड़ी सी कंट्रोल कर ली थी कि इनकेस अगर पानी पड़े जैसे ये पड़ रहा है तो मैं बैलेंस कर सकूँ। एक ही साइड का ध्यान रखना हो मुझे। क्योंकि रोडों पे पानी है, तो जब कोई गाड़ी गुजरती है तो वो उसके टायर्स की स्पीड से वो पानी एवरेट होके ड्रॉप्स की सूरत में वो उड़ता है। लास्ट वीक ही हम सोच रहे थे कि यार बारिश सॉलिड वाली इंजॉय करनी है, और मतलब आया कि अब तो माशाल्लाह यूएई में बारिश का होना बड़ी नॉर्मल बात है। लेकिन चूँकि मेरी बड़ी मेमोरीज़ जुड़ी हुई हैं मलेशिया की बारिश से, तो हम प्लान कर रहे थे कि अब मार्च में इंशाल्लाह हम 2 वीक्स के लिए ट्रिप प्लान कर रहे थे। तो उसमें ये था कि सिंगापुर, थाईलैंड, मलेशिया और फ़िलिपीन या फिर ब्रुनाई या ऐसी कोई एक एडिशनल कंट्री ऐड करेंगे। लास्ट टाइम हमने इस ट्रिप में वो श्रीलंका ऐड करके पाकिस्तान गए थे, लेकिन इस दफ़ा कोई दूसरी कंट्री ऐड करेंगे, श्रीलंका ऐड नहीं करेंगे और डायरेक्ट यूएई ही वापस आएंगे इंशाल्लाह। तो कम से कम यही था कि हम लोग इस प्लान से जाएंगे कि वहाँ बारिश में नहाएं। और सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्योंकि मेरे गुमान ये हो रहा था कि शायद अब बारिश यहाँ ख़त्म हो गई या उतनी सॉलिड बारिश नहीं होगी, लेकिन बारिश ने तो मुझे याद दिला दिया कि आए हो अभी बैठो तो सही। इतनी सॉलिड बारिश के मतलब सारी दुआएं पढ़नी पड़ गई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बारिश है कि माशाल्लाह उसकी रफ्तार बढ़ती जा रही है। वाइपर पड़ने के फ़ौरन अगले ही लम्हे देखेंगे शीशे में कितना पानी है यार, कमाल कर दिया है। वो कहते हैं ना, कोई देखे ना देखे शब्बीर तो देखेगा। तो कुछ लम्हात इंसान की ज़िंदगी में बड़े एडवेंचरस होते हैं, जब उसे लग रहा होता है कि वो जैसे शायद सफ़र में फंस गया है, मौसम में फंस गया है, रास्ते में फंस गया है, लेकिन एक्चुअली वही उसकी यादगार ज़िंदगी की बेहतरीन मेमोरीज़ बनती हैं। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बड़ा लकी हूँ कि मैं इन मेमोरीज़ को इस वक्त कैप्चर कर रहा हूँ, क्योंकि सुभान अल्लाह बहुत ही अमेजिंग मौसम है। और इस वक्त जो फील आ रही है ना इस वक्त सर्दी की, और मट्टी की खुशबू और बारिश की खुशबू और शोर, ये बस फील ही किया जा सकता है। क्योंकि ना तो इसको कैमरा कैप्चर कर सकता है, ना ही कैमरे की आँख, मतलब वो पिक्सल्स इतने हैं कि वो जो आँख से दिख रहा है वो कैमरे में कवर हो सके।
कैमरा से उससे रिलेटेड चीज़ कवर कर पाता है। और वैसे भी सिनेरियो ये है कि मेरे मोबाइल के जो कैमरा है उसमें डार्कनेस हो रही थी, तो मेरे पास जो दूसरा एक हैंडी कैम है उससे मैं बना रहा हूँ, तो उसमें मैंने मोड चेंज किया है तो ताकि रोशनी थोड़ी सी क्लियर हो। लेकिन अब मुझे लग रहा है कि इसका नुकसान ये हो रहा है कि वाओ, मेरे कैमरे के ऊपर भी फोगा भी।